वेलकम बैक टू रॉयल किचन। और आज हम लोग बनाने जा रहे हैं शाही टोस्ट। इसे शाही टुकड़ा भी बोलते हैं। और ब्रेड को आप जिस शेप में चाहें उस शेप में काट लें। अलग अलग शेप में बना रहे हैं, जैसे एक सर्कल है, एक रेक्टेंगल या स्क्वायर बोल सकते हैं आप, और एक ट्रायंगल है, और एक ये हमने हार्ट शेप की ट्राई किया है बनाने का। देखते हैं ये बनता है बिल्कुल हार्ट के जैसा कि नहीं। तो अब स्टार्ट करते हैं वीडियो। और हमने मतलब ब्रेड काट लिए हैं पहले से, और हमने कढ़ाई चढ़ा ली है और इसमें ऑयल डाल दिया है। अब ये गर्म हो चुके हैं, इसको हम इसमें ब्रेड को तल लेंगे। सारे ब्रेड को तल लेना है, और जितना ब्राउन आपको खाना है उस हिसाब से तलिएगा। जैसे हम लोग तो काफ़ी ब्राउन कर लेंगे, वैसे ब्राउन कर लेंगे तो ज़्यादा मज़ा आएगी आपको। सारे रेडी हो चुके हैं और हमारी चाशनी भी रेडी है। तो अब इसको इसमें डिप करके और निकाल लेना है, 1 बाय 1। नॉर्मली ऐसे डिप करना है पूरा और निकाल लेना है। चाशनी से निकालने के बाद इसमें हम रबड़ी लगा देंगे। ऐसे सारे पे हम रबड़ी लगा देते हैं और ये तैयार हो चुका है। इस पे हम ड्राई फ्रूट्स हल्के हल्के डाल देते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।